ये जो मोटर है, ये कैनन एलवीपी 2900 का मोटर है। ये एक स्टेपिंग मोटर है, जो कि उसमें जो गियर लगे रहते हैं उसको घुमाने का काम करता है। ये जो इसमें प्रॉब्लम आ रहा है, इसका जो पुली है, ये देखिए गियर पुली, ये पूरा घिस चुका है। तो इसमें का गियर जो है कि स्लिप कर करके चल रहा था, प्रॉपर नहीं चल रहा था। तो मैं ओपन करके देखा, तो मेरे को ये प्रॉब्लम फाइंड हुआ, तो मैं इसको बाहर निकाल लिया हूँ। ये मैं चेंज कैसे करते हैं वो बताता हूँ। सबसे बड़ा दिक्कत जो आता है इसको चेंज करने में ही आता है। कैसे चेंज करना है, कौन से टूल का यूज करना है इसको चेंज करने के लिए, तो इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा। पुली को चेंज करेंगे, वो इस टूल की मदद से चेंज करेंगे। ये देखिए, इसके लिए, इसको चेंज करने के लिए एक स्पेशल टूल है, ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। चलिए मैं बताता हूँ कैसे चेंज करना है इसको। तो सबसे पहले ये जो नट लगा है मैं बाहर कर लूंगा। ये देखिए, अब इसको बाहर करना है। ये देखिए, ये जगह दिया है इसको पुली को फंसाने के लिए, इसको फंसाने के लिए ये वाला। तो इसको फंसा के अच्छे से टाइट करना पड़ता है। टाइट करके प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो इसको ऐसे फंसा लेना है इसमें, इस टाइप से ऐसे फंसा लेना है। अब जो ये है, इसको लगाना है इसमें। मेरा इसका वीडियो बनाने का मोटिव सिर्फ एक ही है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये पुली चेंज करने में ही आता है। तो क्या है, कौन से टूल का यूज करना है, क्या है, इसको बड़ी सावधानी से निकालना पड़ता है। ये स्पेशल पुली निकालने के लिए ही ये टूल बना है। अच्छे से टाइट कर लेना है इसको। पुली निकालने के लिए काफी सारे टेक्निक हैं, बट ये सबसे सेफ टेक्निक है इसको निकालने के लिए। इसको हम ग्राइंडर से भी कट कर सकते थे, बट वो सेफ मेथड नहीं है इसको निकालने के लिए, इसलिए मैं वो टेक्निक नहीं यूज किया। इसको अब हम ये प्लायर की मदद से इसको अच्छे से टाइट करेंगे। अगर अच्छे से टाइट नहीं होगा तो ये स्लिप होके बाहर निकल सकता है ये वाला। तो इसको हम अच्छे से टाइट करेंगे जब तक ये पूरा चिपक ना जाए। ये देखिए ये गैप, तब तक हम इसको टाइट करेंगे। जितना हम इधर कसेंगे इसको, उतना इधर कसना है। बराबर कसा, मतलब कसा होना चाहिए ये। इस साइड ये पूरा कस चुका है, ये देखिए चिपक गया है। अब इस साइड का बाकी है, तो इसको भी कसेंगे। ये देखिए, ये दोनों साइड अच्छे से टाइट हो चुका है। अब चलिए हम इसको निकालते हैं। होल दिख रहा है अंदर का, ये जाके वहां पे फंसना चाहिए। मैं धीरे धीरे इसको कसता हूँ।
ये देखिए फंस चुका है। अब हम इसको धीरे धीरे ऐसे निकालेंगे। ऐसे धीरे धीरे इसको घुमाएंगे। ये देखिए इसका पुली निकल चुका है। ये देखो इसी में लगा है। एक गलती की वजह से इसका वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। मैं पुश कर दिया था और वीडियो मैं सोचा रिकॉर्ड हो रहा है, इसके कारण से रिकॉर्ड नहीं हो पाया। बट ये बहुत आसान और सेफ तरीका है, इससे निकल जाता है 100%। ये देखिए, आप ये नहीं सोचिएगा कि मतलब वीडियो पुश करके दूसरा चीज मतलब दिखा दिया, ऐसा नहीं है। मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया, उसके लिए मैं माफी चाहूंगा। बट ये बहुत सेफ तरीका है और 100% आपका ये पुली रिमूव हो जाएगा। तो अब चलिए इसमें मैं दूसरा पुली लगा लेता हूँ। ये देखिए ये पुली है। अब चलिए ये पुली को लगा लेते हैं। तो इसमें ऐसे रख के, ये देखिए ये पुली भी आसानी से मार्केट में मिल जाता है। तो चलिए मैं इसमें लगा लेता हूँ ऐसे करके। हैमर की मदद से हल्का हल्का ठोकना है इसको। ध्यान देना है ये बैंड ना हो। ये पुली हमारा लग चुका है सक्सेसफुली। ये देखिए। तो ऐसे यूज करना है इसको निकालने के लिए, यही वाला टूल यूज करना, और कोई टूल यूज मत करना। क्योंकि इसका जो मेन शाफ्ट है, ये जो शाफ्ट है लगा है अंदर, ये डैमेज हो जाता है। अगर ये डैमेज या फिर बैंड हुआ तो फिर ये मोटर खराब हो जाता है या फिर जाम चलने लगता है। इसमें भी ये प्रॉब्लम आता है जाम का। अगर ज्यादा ठोक ठाक दिए तो फिर ये जाम चलने लगता है। तो इस चीज का जरूर ध्यान दें इसको निकालने से पहले। तो इसको निकालने के लिए ये टूल का जरूर यूज करें। तो वीडियो यहीं तक। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो थोड़ा इंफॉर्मेटिव लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो शेयर जरूर कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।